हेलो दोस्तों, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आज हम कहीं जाएंगे घूमने। तो देखिए हमने दरवाज़ा खोला आज सही तो निकले हम। तो बारिश बाहर बहुत ही हो रही है, टिप्पू टिप्पू बरसा बारिश हो रहा है। देखिए ऊपर से बहुत ही शानदार सा बारिश गिर रहा है। तो ये हम जाने वाला है, हमारे धन्नो उधर वो देखो बारिश में भीगी हुई है। तो क्या करें इसको। तो एक आया कबूतर आया, कबूतर रानी इधर आजा, मेरे खबर पहुंचा दे मेरी वाली के पास आजा। वो दोनों आ गए, साथ मियाँ बीवी होंगे। देखो आए धन्य, क्या करिए। वो देखो गुड़गुड़ कर रहा है। और एक आ गए, वो देखो तीन हो गए। और उधर देखो मेरी दादी माँ क्या देख रही है। तो मज़ा ही मज़ा।